महकमा मौसमियात की जानिब से कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान में मानसून बारिशों की पेशेनगोई की गई है। इतवार 28 जुलाई से 30 जुलाई तक कराची समेत सिंध भर में तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्का है। इतवार तक भारत में हवा के कम दबाव का सिस्टम बनेगा, जिसके बाइस सिंध और बलूचिस्तान में बारिशें मुतवक्का हैं। जुमेरात के रोज़ कराची में मौसम खुशगवार रहा, मतला अब्र आलूद रहा और वक्फे से हल्की बूंदाबांदी का सिलसिला भी जारी रहा। कराची में 50 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से ज़ायद हवाएं चलने के भी इम्कानात हैं।